जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल स्मार्ट लर्निंग में। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि आपके घर में चलने वाला पंखा या कूलर हमिंग नॉइज प्रोड्यूस करता है जब आप उसे इन्वर्टर से कनेक्ट करते हैं, या लाइट जाने पर कुछ अलग प्रकार की नॉइज आपके पंखे में, आपके कूलर में निकलती है। आपने कभी अगर महसूस न किया हो, अगर आप घर में इन्वर्टर हो तो इन्वर्टर चला के देखना, कूलर या पंखा, उसमें एक अलग प्रकार की नॉइस आएगी। वो नॉइस क्यों आती है, उसे कैसे हम लोग हटा सकते हैं, और उस नॉइस के कारण क्या डैमेज हो सकता है आपका कूलर, आपका पंखा, तो उसे जानने के लिए मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए। मैं आपको डिटेल डिस्क्रिप्शन दूंगा कि कैसे ये हमिंग नॉइस, ये अलग प्रकार की नॉइस आती है, इसे कैसे रिड्यूस करेंगे, और क्या डैमेज होगा आपके फैन और या कूलर में अगर इस पे हम लोग फोकस नहीं करेंगे, इसमें कुछ इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे, तो क्या डैमेज हो सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आप मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको पूरा डिस्कस करने वाला हूँ। दोस्तों, पहले आप समझ लीजिए कि जो हमिंग नॉइस मतलब कि एक अलग प्रकार की नॉइस आती है आपके पंखा या कूलर में, वो क्यों आती है। दोस्तों, उसका आने का रीजन होता है वेव फॉर्म। अब आप कहेंगे कि वेव फॉर्म क्या होता है। दोस्तों, सबसे पहले हम समझते हैं कि जो हमारे घर में इलेक्ट्रिसिटी आती है उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है इंडिया में 50 हर्ट्ज है, ठीक है। और वो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, अगर इसमें हम लोग डिटेल जाएंगे तो बहुत बड़ा टॉपिक बन सकता है, लेकिन मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ। फ्रीक्वेंसी क्या होती है कि अगर वो फ्रीक्वेंसी आपको आपके घर में आ रही है 50 हर्ट्ज, इसका क्या मतलब है, अगर आप उस फ्रीक्वेंसी से बल्ब जला रहे हैं, मतलब 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है और जो सप्लाई आ रही है 50 हर्ट्ज वाली फ्रीक्वेंसी की, अगर उससे आप बल्ब जला रहे हैं अपने घर का, तो आपका जो बल्ब है वो 50 बार जलता है और 50 बार बुझता है केवल 1 सेकंड में, जिससे आपकी नॉर्मल आंखें उसे महसूस नहीं कर पाती हैं। दोस्तों, वो किस तरह से फ्रीक्वेंसी होता है, इस तरह से, कुछ ऐसे होता है, इस तरह की फ्रीक्वेंसी होता है। ये केवल 1 साइकिल है, ठीक है, 1 साइकिल। इसको हम पॉजिटिव साइकिल कहते हैं, इसको नेगेटिव साइकिल कहते हैं, ठीक। अब जो हमारा मान लीजिए 50 हर्ट्ज, इसको अगर कर लें 50 हर्ट्ज, तो ये इसी प्रकार 50 बार ऐसे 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 होगा। इसका क्या मतलब है कि 1 सेकंड में फिर 50 बार पॉजिटिव होगा और 50 बार नेगेटिव होगा। मतलब पॉजिटिव के टाइम हमारा बल्ब जलेगा और नेगेटिव के टाइम हमारा बल्ब बुझेगा, लेकिन हमारी आंखें इतना कैप्चर नहीं कर पाती हैं कि जो जब बल्ब हमारा बुझता है तो हमारी आंखें उसको देख नहीं पाती कि कब बुझा, क्योंकि 1 सेकंड में इतना तेज काम हो रहा है। दोस्तों, यही फ्रीक्वेंसी हमारे घर में आती है। अब दोस्तों, जो ये फ्रीक्वेंसी है ना, ये फ्रीक्वेंसी कह लें, ये इसको कह लें वेव। ये जो वेव है इसे हम लोग बोलते हैं साइनोसाइडल वेव, ठीक है। इसका जो सिंबल इस तरह बनाया जाता है, इसे हम लोग बोलते हैं साइनोसाइडल, ठीक है। ये साइनोसाइडल का सिंबल है। अब दोस्तों, जितनी भी हमारे घर में इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस ऑपरेट हो रहे हैं ना, वो सभी साइनोसॉइडल वेव पर ही ऑपरेट होते हैं। अगर उसे स्मूथली और इफेक्टिवली अगर ऑपरेट करवाना है तो उनको साइनोसॉइडल वेव चाहिए, जो कि आपकी जो ग्रिड वाली सप्लाई आती है उसमें साइनोसॉइडल वेव होती है। दोस्तों, ये जो वेव है, इस तरह की वेव है, ये आपकी प्योर साइनोसॉइडल है। और आपके जितने भी उपकरण आपके घर में लगे हैं सभी प्योर साइनोसॉइडल फ्रेंडली हैं। मतलब कि उन्हें अगर प्योर साइनोसॉइडल वेव मिलेगी तो वो अच्छे से परफॉर्म करेंगे। अब दोस्तों, आता है समझने वाली बात। दोस्तों, ये तो रही जब आपकी सप्लाई आ रही है और आपका पंखा चल रहा है, नॉर्मल चलेगा। लेकिन जैसे ही आपकी जो हाइब्रिड जो ग्रिड सप्लाई आ रही है वो कट गई, जो पावर स्टेशन सप्लाई आ रही है वो कट गई, तो आपका जो बैकअप इन्वर्टर होता है वो सप्लाई देना शुरू कर देता है। दोस्तों, जो इन्वर्टर होता है ना, वो सप्लाई कहाँ से देता है, डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है थ्रू इन्वर्टर। इन्वर्टर के थ्रू वो डीसी सप्लाई को एसी सप्लाई में कन्वर्ट करता है। दोस्तों, इस टाइम क्या होता है ना, वहां पे कुछ सिस्टम गड़बड़ाता है। वो क्या होता है, वो जो साइनोसॉइडल रहता है ना, जो वेव साइनोसॉइडल होती है, वो साइनोसॉइडल वेव नहीं आ पाती है। वो
कौन सी वेव निकलती है जब हमारा इन्वर्टर सप्लाई आती है? वो निकलती है स्क्वायर वेव। इस तरह से जब हम लोग इन्वर्टर में सप्लाई देते हैं तो जो हमारी वेव निकलती है इन्वर्टर से हमारे पंखे या कूलर या अदर अप्लायंसेस जाते हैं, वो इस तरह से कुछ रहते हैं, इस तरह से स्क्वायर में रहते हैं, इस तरह से। ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, मतलब कि 1 सेकेंड में 50 बार पॉजिटिव और 50 बार नेगेटिव, लेकिन स्क्वायर में रहता है। स्क्वायर दिख रहा है, इस तरह स्क्वायर में रहता है। दोस्तों ये स्क्वायर ही गड़बड़ करता है, क्योंकि हमारा जो उपकरण है वो तो साइनोसॉइडल फ्रेंडली है, वेव साइनोसॉइडल होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या आ रहा है, स्क्वायर वेव में आ रहा है अगर इन्वर्टर सप्लाई दे रहा है। जब ये स्क्वायर वेव की सप्लाई हमारे पंखे या कूलर में जाएगी तो वहाँ ये हमिंग नॉइज प्रोड्यूस करेगी। दोस्तों बस यही रीज़न होता है कि ये हमारा जो फैन है या कूलर है, एग्जॉस्ट है, वो अलग तरीके के नॉइज प्रोड्यूस करता है, क्योंकि उसे वो जो चाहिए उसको मिल नहीं रहा है, तो वो कुछ ना कुछ चिल्लाएगा ना, हमको वही दो, साइनोसॉइडल दो, तो चिल्लाता है। ये बोलता है हमको साइनोसॉइडल दो, हमको स्क्वायर नहीं चाहिए, क्योंकि आपका जो डिवाइस लगा हुआ है वो साइनोसॉइडल फ्रेंडली है। आप दोस्त समझ गए होंगे कि क्यों नॉइज होता है। आप दोस्तों इसको कैसे रिड्यूस करें? दोस्तों काफ़ी जो हमारी टेक्नोलॉजी है डे बाई डे चेंज, ईयर बाई ईयर अपडेट हो रही है। अब दोस्तों ये अपडेट आया है, इन्वर्टर आपके अपडेट किए गए हैं, ठीक है। अब जो एक बार अपडेट किया गया था वो जो इन्वर्टर आया है वो कौन सी वेव देता है, इसमें थोड़ा अपडेट हो गया था। इसको अगर रिमूव करेंगे हम लोग, अगर ये इसको वॉइस को एक बार देखा गया है कि हाँ ये हमारे सिस्टम को गड़बड़ करता है, ये प्रॉब्लम करता है, तो उसको कंपनी ने अपडेट किया इन्वर्टर को। अपडेट किस तरह से किया कि जो यहाँ दिख रहा है, जो हमारा इन्वर्टर है वो इस तरह से बनाया गया कि वो मॉडिफाइड इस तरह से मॉडिफाइड साइनोसॉइडल दे, मतलब प्योर साइनोसॉइडल ना दे करके मॉडिफाइड दे, पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है। मॉडिफाइड साइनोसॉइडल दे, मतलब कि कुछ ना कुछ हद तक तो सुधार किया गया मॉडिफाइड साइनोसॉइडल दे करके, ठीक। मॉडिफाइड साइनोसॉइडल, तो उस इन्वर्टर को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉडिफाइड साइनोसॉइडल इन्वर्टर। अब दोस्तों क्या हुआ कि यहाँ पर इस तरह का अगर वेव आया जो हमारी कंपनी लेके आई, फिर भी इस प्रॉब्लम हल्की फुल्की फिर शुरू हो गई, फिर से वो आने लगी, ठीक, इसी तरह की प्रॉब्लम। तो क्या हुआ कि कंपनी ने अपडेट किया अपने आप को। अपडेट किस तरह से किया, अब वो लाया प्योर साइनोसॉइडल, मतलब कि कुछ अलग सर्किट लगाई और इस वेव को प्योर साइनोसॉइडल बनाया, जिस तरह से इसको चाहिए वो बनाया। अब इसको जब प्योर साइनोसॉइडल मिल गया तो हमारा इंस्ट्रूमेंट अच्छे से काम करने लगा और प्रॉपर चलने लगा। अब उसे जब प्योर साइनोसॉइडल मिल गया, दोस्तों प्योर साइनोसॉइडल इस तरह जो मैंने बनाए थे प्योर साइनोसॉइडल इस तरह से प्योर साइनोसॉइडल, मतलब पूरा साइनोसॉइडल, ठीक है। इस तरह से साइनोसॉइडल उसको मिलने लगा तो हमारी डिवाइसेस अच्छे चलने लगी। अब दोस्तों बात क्या है कि आपका जो घर में जो इन्वर्टर लगे हुए हैं काफ़ी लंबे समय से लगे हुए हैं, अपडेट आया नहीं है। अगर आप अपडेट करना भी चाहते हैं तो कर नहीं पाते हैं, क्योंकि आपको जानकारी नहीं होती है। इसलिए इस वीडियो को बनाया गया है कि आपको जानकारी हो कि किस तरह से अपडेट अपने आप को कर सकते हैं। मार्केट में अब 3 टाइप के इन्वर्टर अवेलेबल हैं। कौन कौन से? एक हो गया आपका स्क्वायर वेव, जो नॉर्मली इन्वर्टर होते हैं, सस्ते मिल जाएंगे आपको मार्केट में, जो पहले से आ रहे हैं। दूसरा क्या है, मॉडिफाइड साइनोसॉइडल वेव, ठीक है। और तीसरा क्या है, प्योर साइनोसॉइडल वेव, ठीक है। प्योर साइनोसॉइडल इन्वर्टर ले लो आप, वो ज़्यादा एफिशिएंट होगा, थोड़ा सा महंगा होगा। अब दोस्तों हमने बात की थी कि हम बताएंगे आपको कि कौन कौन से डैमेज आते हैं आपके सिस्टम में। दोस्तों अगर आप अपने इन्वर्टर को अपडेट नहीं किए हैं, अगर प्योर साइनोसॉइडल इन्वर्टर नहीं लगाए हुए हैं अपने घर में, तो आपके घर का इंस्ट्रूमेंट में क्या क्या डैमेज आएगा आप जान लीजिए। दोस्तों आपके घरों में जो पंखे और कूलर में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यहीं पे होने वाली है। ये प्रॉब्लम किस रूप में होगी कि आपके जो पंखे हैं और कूलर है उसमें हमिंग नॉइस होगा और एक हीट आएगा। हीट से क्या होगा, अगर ज़्यादा दिक्कत आ रहा है तो वो जल भी जाएगा। ज़्यादा हीट आ रहा है, ज़्यादा देर तक हम इन्वर्टर से चला रहे हैं अपने कूलर या फैन को, तो कुछ समय बाद वो जल जाएगा और उसकी इफिशियंसी भी लो हो सकती है और एटलीस्ट वो जल भी सकता है। तो ये प्रॉब्लम आ रही है आपके घरों में अगर आप प्योर साइनोसॉइडल इन्वर्टर नहीं लिए हुए।
तो ये दिक्कत हो सकती है। अब दोस्तों क्या बात करनी है कि जो हमारे घर में इन्वर्टर है वो तो लगा हुआ है, वो तो ठीक है, जो लगा है वो तो ठीक है, लेकिन जब नया आप लें आप तो इस चीज़ को ध्यान में रखें कि आप प्योर साइनोसॉइडल लें, स्क्वायर वेव ना लें, और मॉडिफाइड भी अगर हो सके तो ना लें, क्योंकि थोड़ा सा कॉस्टली पड़ेगा, लेकिन आपके जो इंस्ट्रूमेंट है उसको प्रॉपरली, उसको लाइफ अच्छी होगी, इफिशिएंसी उसकी बढ़ जाएगी और आप अच्छे से उसको यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों मैंने 3 टॉपिक के बारे में आपको बताया था डिस्कस करने के लिए कि भाई ये नॉइज़ क्यों आती है, और इसका जो रीज़न उन्होंने बता दिया क्यों आती है, उसके बाद कैसे रिमूव करेंगे उससे बता दिया, और इस प्रॉब्लम के कारण आपकी कौन कौन से डिवाइस में क्या क्या दिक्कतें आती हैं। तो दोस्तों ये सब दिक्कतें थी जो आपके डिवाइसेस में आती हैं। दोस्तों अगर इसको चेंज करेंगे, अपडेट करेंगे, तो श्योर है आपके डिवाइसेस की जो लाइफ होगी वो अच्छी होगी, एफिशिएंट होगी। दोस्तों इस वीडियो को देख करके आप लोगों को शेयर भी करें कि आप अब 6 स्क्वायर वेव का इन्वर्टर ना लेके साइनोसॉइडल इन्वर्टर लें, जो कि अच्छा इन्वर्टर है और आपको अच्छे से रिलायबिलिटी देगा और इंस्ट्रूमेंट को भी रिलायबिलिटी प्रोवाइड करेगा। दोस्तों ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, दुआ सलाम।